दिल की गहराइयों से सबसे पहले मुख्यमंत्री श्री देवेंद्र फडणवीस जी का बहुत बहुत उनको धन्यवाद देता हूँ मेरे पास कोई शब्द नहीं कि जो उन्होंने प्रयास किया करोड़ों का बजट बनाया और गुरु साहब के लिए इतनी बड़ी सेवा उन्होंने की मैं उनका रोम रोम से धन्यवाद करता हूँ उसके आगे हमारे महाराष्ट्र के भारतीय जनता पार्टी के जो अध्यक्ष श्री श्री रविंद्र चौहान जी हैं जिन्होंने बड़ा सहयोग दिया हमारे साथ मैं उनका भी दिल से बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ इसी तरह हमारी महायुति जो महाराष्ट्र की सरकार है उसके उप मुख्यमंत्री श्री अजित पवार जी कितना सुंदर बोल के गए वो इसी तरह एकनाथ शिंदे जी और आंध्र प्रदेश के डिप्टी सीएम श्री पवन कल्याण जी कितना जोशीला भाषण उन्होंने दिया गुरु साहब का इतिहास का पक्ष उन्होंने आपके आगे रखा और बड़े परिश्रम से वो यहाँ चल के आए ऐसे युवाओं नेताओं की आज समाज को बड़ी ज़रूरत है मैं उनका भी इसी तरह हमारे महाराष्ट्र के जो का मुख्यमंत्री अशोक राव चौहान जी उन्होंने बहुत बड़ी सेवा यहाँ की है उनका सभी परिवार सेवा में लगा हुआ है उनका भी और हमारे महापुरुख संत बाबा बलविंदर सिंह जी गुरुद्वारा लंगर साहिब वाले इतने दिनों से सेवा में लगे हुए हैं महापुरुख मैं उनका भी बहुत बहुत दिल की गहराई से धन्यवाद करता हूँ और दिल्ली से दिल्ली की मुख्यमंत्री की तरफ से हमारे बहुत ही सत्कारयोग सरदार मनजिंदर सिंह जी सिरसा जो दिल्ली से गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान भी रहे हैं और वो अपने कार्यकाल में उन्होंने बहुत बड़ी सेवा की है वो आज हमारे निमंत्रण पर यहाँ पहुँचे मैं उनका भी दिल की गहराइयों से धन्यवाद करता हूँ हमारे संत बाबू सिंह जी पोरा देवी वाले और इसी तरह संत बाबा राम सिंह जी और जितने भी हमारे महापुरुख और उदासीन बड़ा अखाड़े के महापुरुख बहुत ही सम्मान योग संत महंत रघु मुनि जी महाराज वो भी यहाँ उपस्थित हैं दो दिन से इसके अलावा हमारे युवा नेता श्री रमेश्वर नायक जी जिन्हों का बहुत बड़ा परिश्रम है इस कार्यक्रम के लिए रात दिन उन्होंने हमारा सहयोग किया और सेवा में लगे हुए हैं मैं इस नौजवान का दिल की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और इसी तरह सरदार जसपाल सिंह जी सिद्धू और सरदार चरणदीप सिंह जी हैप्पी सिंह जी सरदार मलकीत सिंह जी बल जो पंजाबी साहित्य अकादमी के चेयरमैन हैं और श्री विजय सतवीर सिंह जी जो सटखंड बोर्ड के चेयरमैन हैं इसी तरह जथेदार बाबा बलबीर सिंह जी मुखी मुखी बुंडा दल इसके अलावा जितने भी और महापुरुष मैं देश दुनिया से जितनी भी प्रेस आई है मैं विशेष तौर विशेष रूप में बताना चाहता हूं कि पंजाब का मीडिया यहाँ उचेचे रूप में विशेष रूप में आया और उन्होंने पूरे देश में जहाँ जहाँ कोई सिख भाई बैठा है हर कोने कोने में गुरु साहब की शताब्दी का संदेश देने के लिए मीडिया के माध्यम से उन्होंने बहुत बड़ी सेवा निभाई पंजाब का जितना भी मीडिया आया महाराष्ट्र का जितना मीडिया आया इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट मीडिया जितना भी यहाँ उपस्थित है और देश का जितना भी मीडिया मैं सबका बहुत बहुत दिल की गहराई से धन्यवाद करता हूँ हमारा जितना भी शासन और प्रशासन है जिन्होंने बहुत बड़ी सेवा की लंगरों की सेवा जिन संगत ने की रागी जथे आए विद्वान आए प्रचारक आए और जितनी आप लाखों की संख्या में संगत आई सबका दिल की गहराई से मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं इसीलिए और तख साहब जी के पंच प्यारे मीत जथेदार सिंह साहेब बाबा राम सिंह जी हमारे बहुत सम्मान जो हेड ग्रंथी सिंह साहेब बाबा कश्मीर सिंह जी और इसी तरह बहुत ही सम्मान जो भाई पांच प्यारे परमेश्वर सिंह जी और हड ग्रंथी मीत हड ग्रंथी भाई गुरमीत सिंह जी इन पांच प्यारे साहबानों का जो तक साहब जी की सेवा करते हैं और हमारा सिर इनके चरणों में सदैव ही झुकता है इनका भी और आप भगवान का रूप जितनी भी संगत आई हो गांव-गांव से लोग आए हैं और गांव-गांव से काफिलों के रूप में आ पाए हो मैं आपका हाथ जोड़ के दिल की गहराई से अभिनंदन करता हूँ धन्यवाद देता हूँ भूल चूक क्षमा करनी वाहिगुरु जी का खालसा फतेह